only Digo Double G. तो गाइस आपका स्वागत है चैनल पे हमारे। तो गाइस मुझे बहुत खुशी हो रही है, आपने बहुत अच्छा सपोर्ट दिखाया। मेरे जो पिछली दो वीडियो थी इसमें मुझे पहली वीडियो पे 35 व्यूज और दूसरे पे 17 की कुछ थे, पर थैंक यू, अच्छा सपोर्ट दिखा रहे हो। ऐसे ही लगाते रहो। लाइक एम भी हम रखते हैं, लाइक एम है हमारा 50 लाइक। गाइस प्लीज याद से करवा देना वरना बहुत बुरा लगता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हम एक सोलो मैच खेलते हैं, आज हम सबको पेलेंगे। तो गाइस आप मुझे बोलना मैंने जो पैर टीवी की बनाई थी वीडियो एक, आपको कैसी लगी थी। चलिए हम जल्दी से चलते हैं। हमें थोड़े ब्लॉक सही आए, हमेशा ब्लॉक निकल जाता है। हम करेंगे कायन के ऊपर अटैक, जो लिखा होता है ना CYN, हाँ इसी के ऊपर अटैक करने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं ले लेता हूँ 2 की जगह, अब करेंगे हम ब्रिजिंग। लेट्स गो बॉय। किया भी कि जल्दी कवर कितने नूबड़े होते हैं। शुट आ रहा है वो, नहीं जल्दी से तोड़ते हैं हम। ला शुट जल्दी। अच्छा गाइस मैं इसको मारूंगा पहले। क्या समझता है खुद को, अपने आप को क्या समझता है तू? जल्दी जल्दी, ये मरने वाला है नूबड़ा, कुछ अजीब ही है। मरते नहीं मरते। मुझे अगर फुल भी होगी फिर भी मैं मर जाऊंगा। फिर गिरने वाला था मैं, ये अभी लूट ही कर रहा है बेचारा। यार मर जा। मुझे क्या बोलूं मैं आपके बारे में, इतना प्रो हूं ना मैं जल्दी से ले लेता हूँ। तो मैंने सारा कुछ ले लिया, तो मैं सोच रहा हूँ बेड को भी कवर करूंगा मैं। तो मैं बेड को भी कवर करके मिलता हूँ और ये सामान लूंगा। मैं जल्दी से एक स्वॉर्ड ले लेता हूँ और क्या लूंगा, TNT बस, ठीक है इतना। तो कहीं चलते हैं। हम पहले इन्वेंट्री ठीक भी करता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ मैं। हाँ इन्वेंट्री भी कितनी बार काट किया है भाई, ये बहुत बड़ी वीडियो थी। इतने में सारा डाटा पैक मेरा खत्म हो जाएगा, तो मैंने इसलिए बहुत कुछ काट किया। तो सोचो डायमंड लेके आता हूँ। तो मैं और आराम से ब्रिजिंग करूंगा ताकि मैं गिर ना जाऊँ। तो यहाँ पर भी काटे, पर उसके लिए सॉरी, क्या ही कर सकते हैं। ओ भाई सब 4 डायमंड्स, धन्य हो गया मैं सुन के देख के। अब मुझे डर लग रहा है चलने में, और 4 डायमंड्स बहुत मुश्किल से मिलता है। तो गाइस आप मुझे कमेंट करना मैं और भी कोई गेम खेलूं, क्योंकि बैट वाली खेल तो नहीं सकता। वैसे हाँ खेलते होंगे, पर मैं वो हूँ नहीं। तो प्लीज आप मुझे बोलना कि मैं कोई और गेम खेलूं, मुझे कमेंट करना। और गाइस प्लीज कमेंट किया करना। मैंने देखा बहुत सारे वीडियोस देखते हैं मेरे, उतने भी नहीं देखते पर देखते हैं। कोई भी ना तो लाइक करते हैं ना सब्सक्राइब। अच्छा सब्सक्राइब को छोड़ो, वो तो मैनेज हो जाएगा। जब मैं अच्छा यूट्यूबर बनूंगा वो खुद आ जाएंगे। बस इतना करना कि कमेंट वमेंट किया करना जिससे मुझे लगे। और हाँ सब्सक्राइब जरूरी है, सॉरी, और लाइक भी। तो मैं सोच रहा हूँ पिंक की तरफ जाता हूँ, मगर पिंक तो एलिमिनेट हो गई है। तो कोई सॉरी, पिंक का बैग ही टूट गया बेचारे का। तो चलिए हम चलते हैं। हम बेचारा। तो गाइस और अभी आपने देखा कि पिंक एलिमिनेट हो गई, तो मुझे भी हंसी आई। अब मैं डालता तो नहीं हंसी, इसलिए कुछ अजीब हंसी मैंने डाल दी ताकि व्यू बढ़े। हाँ मैं क्या टोट के करता हूँ ना। ओह शिट, मैं भी अजीब ही हूँ। मैं हमेशा भूल जाता हूँ ब्लॉग्स देखना कितने हैं, मुझे याद ही नहीं रहता। और मेरी एक गंदी आदत है कि जब जो कम ब्लॉग्स होंगे जैसे कि 43, मैं वही हाथ में लूंगा, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि 64 जाया हो जाएगी, फिर वो मुझे कहाँ लेना है, घर लेना है गेम के बाद। गाइस अब मुझे करना, फिर भी बोलना कि मैं फ्री फायर पबजी कौन सी गेम खेलूं। मेरे पास बहुत है फ्री फायर पबजी, मेरे पास अकाउंट भी था। मैं तो इस बार 8 है, देखा पहले यही हाथ में लिया, पर इस बार मैं सोचा था कि बेड पे रख लेते हैं, कोई नूबड़ा आएगा तो बेचारा मर जाएगा। तो जल्दी से हम चलते हैं। कितना मजा आया ना, मैं कितना प्रो हो गया हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि चलो पे जाते हैं ना, येलो का मुझे लग रहा है ज्यादा ही प्रो है। तो चलते हैं उसके पास, जल्दी चलते हैं। मैं थोड़ा बस कट कर ले जा रहा हूँ।
मैं क्यों बोल तो रहा हूँ पर मैं, है ना? तो छोड़, अब मैं नहीं बोलने वाला, वैसे अब मैंने है भी नहीं किया, कोई किया भी नहीं है। तो पहुंच गए हम, तो वहाँ येलो है, वो क्या देख रहा है किसको, ये स्वॉर्ड देख रहा है, शार्पनेस वाली, इससे खोबड़ा खोल दूंगा मैं तेरा, आ जाना दम है तेरे में। तो गाइस दम की बहुत करते करते बेचारा गिर गया बहुत गंदी तरीके से, तब भाई बहुत दुख हो रहा है, ये बुरा लगते ही नहीं है, मुझे पता ही नहीं चलता क्यों। कोई बात नहीं, चलिए हम चलते हैं खुद को आगे, बेचारा कहीं गिरा है। फिर से मैं ये डायलॉग, पिछली बार भी याद होगा, मैंने पिछली बार भी ये डायलॉग बोला था, देखिए क्या था अभी कुछ लैग हुआ जैसे, ये गाइस मुझे पिछली बार भी हुआ। आजा आजा, तो आगे तुझे मैं दिखाता हूँ, ये डायमंड दिख रहा है, आजा, मुझे मारेगा तो ले लेना। ओह ये क्यों होता है, मैंने क्यों डायमंड लिया था, और मैं क्यों उसको खुद बोल रहा था आजा मार मुझे, क्या हूँ मैं जल्दी से ले लेता हूँ सामान, आयरन है मैं ले सकता हूँ, फिर भी मैंने नहीं लिया क्योंकि मैं पागल हूँ। तो चलते हैं हम, चलते हैं, हमें सारा कुछ ले, ओ आ रहा है, आजा आजा येलो के बच्चे। ओ क्या क्या है ये, अब देखना अभी आएगा ब्रीडिंग करके मुझे मारेगा, एक और आता है क्या, मार जाना मेरे, ओह शिट, यही होता है मेरे साथ, और क्या होता है, अरे मेरा बैट तोड़ दिया, अभी मुझे मार डालेगा, अरे इधर ही है, शिट शिट जल्दी जल्दी, ओह नो मुझे पता था, ये लगा ही था, देखा मेरी की जबान है। तो अब क्या ही कर सकते, तो चलिए दूसरे मैच में चलते हैं, इस बार हम देखेंगे। तो गाइस इस बार मैंने डियो मैच लगा, तो जल्दी से हम चलते हैं। तो गाइस मैंने एक बात देखी, मेरा प्लेयर जो वो बहुत प्रो है, उसकी ब्रिजिंग भी अच्छी होगी मेरे हिसाब से, तो चलिए हम देखते हैं क्या ही ब्रिजिंग है इस, तो गाइस बहुत प्रो है ये, सत्यानाश गलत किया मैंने लेके। तो गाइस मेरे पास एक आइडिया, में अच्छी ब्रीडिंग करके इसको इम्प्रेस करता हूँ कि अपना लाइक और सब्सक्राइब मत कर दिया मेरे चैनल को। तो चलते हैं हम ब्लू का बैट तोड़ने, ओह शिट शिट शिट, ओह नो शिट, गवार आदमी, ये भी मर गया है, कुछ है क्या है हमारा प्लेयर, और वो भी हो गया जी, ये गेम प्ले है, ये गेम प्ले नहीं, इससे अच्छा सीधा मौत, इससे अच्छा सुसाइड है, इससे अच्छा सीधा मैं ही जान दे दूं, पर मुझे फिर भी बदला लेना है, आयरन की स्वॉर्ड लेके इसका खोपड़ा खोलूंगा मैं, ये ले मर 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 मर, देखा पीरो तुम्हारा भाई, ओ डायमंड फ्री के, डायमंड मैं नहीं छोड़ता।